तो आज हमारे पास HyperX की कैप, ये ब्लैक वाले, सफ़ेद वाले लग चुके हैं यहाँ पे आधे अधूरे, अब यहाँ हम लगाएंगे ब्लैक वाले। ठीक है, ये भी पहले से फटा हुआ था। देखते हैं खोल के, पैकेजिंग तो कुछ खास नहीं है, रेजर जैसी फील नहीं आती इसमें। खोलते टाइम देखो इसका भी आधा अधूरा ही सील है भाई। और ये इसकी पैकिंग सही है, इसकी पैकिंग काफ़ी सही है, वैक्यूम वाली बिल्कुल इन्होंने ज़बरदस्त कर रखी है। तो सब ये फुल कीबोर्ड वाला, जिसके पास आधा हो पूरा हो सब चलेगा। पहले हम ये खोलते हैं। ये वाली पैकिंग अच्छी है, लेकिन वो वाली पैकिंग अच्छी नहीं है इनकी, ऊपर की डब्बे वाली। बस इतना भर है, एक बार खुलते ही सब बिखरने लगते हैं। अभी देख, ये तो काफ़ी सिमिलरिटी है, देखते हैं क्या। एक उठाते हैं ये F1, चलो ये देखते हैं। देखो ये है रेजर का अपना ओरिजिनल, और ये है HyperX। ये देखो अंतर तो है, साइज भी थोड़ा अंतर है, लिखा हुआ भी अलग है, थोड़े बटन भी बड़े हैं। एक मिनट, और ये देखो वाइट वाले, देखो वहाँ पर सब है वैसे। ये देखो, ये ब्लैक, ये वाइट, ये HyperX की दोनों है, और ये रेजर का अपना ओरिजिनल। ज़्यादा कुछ खास तो अंतर तो नहीं इसमें। रेजर में ये देखो, ये सबसे अलग लग रहा है थोड़ा, देखोगे तो ये थोड़ा अलग है, क्योंकि रेजर इसको खुद के अलग से बना था, तो उनकी बात ही अलग, रेजर की तो बात ही अलग है, सब जानते हैं। तो दिमाग लगा दें, ये है ब्लैक एंड वाइट, नीचे सेम है, ऊपर पे इसने ब्लैक कर दिया। अभी देखते हैं इसको जला के थोड़ी देर में। जैसे बिल्ड कॉइल तो काफ़ी सिमिलर है, रेजर की तरह ही है। अब की क्या पे की है भाई, लड़ना तो है नहीं, अब तोड़ोगे तो कोई भी टूट जाएंगे। ये तो अच्छा है, मजबूत है वैसे, टूटेंगे नहीं, दबाओगे तो नहीं टूटेंगे। अपने लगाते हैं हंट्समैन में इसको, फिर बताते हैं। ये फुल कीबोर्ड है, देखो दो अभी खोले नहीं है, खोलते हैं पूरा लगाएंगे इसको हम, तो फिर देखते हैं क्या मसला है। ठीक है, अब देखते हैं इनको लगा के थोड़ी देर में। वैसे बिल्ड क्वालिटी काफ़ी अच्छी है, डेफिनेटली। कितने के पड़े थे मुझे, 3,000 रुपये के पड़े थे, तो इसको ले सकते हो, काफ़ी अच्छे हैं। सेल वगैरह में तुम्हें सस्ते मिल जाएगा, पता। बिल्ड क्वालिटी अच्छी है, पैकेजिंग सही नहीं है, थोड़ा डर रहता है आजकल अमेज़ोन से। बाकी तो मुझे पसंद आया, मैं ला के फिर बताता हूँ थोड़ी देर में।